दोस्तों इस वीडियो में आपको PUBG मोबाइल के दो प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन के बारे में बताने वाला हूं। और पहला प्रॉब्लम है कि PUBG में जो साउंड है वो सही से नहीं आ रही है। मतलब कि फुटप्रिंट्स की आवाज या फिर गन शॉट्स कहां पर हुआ है आपको मालूम नहीं पड़ता कि यार आवाज एग्जैक्टली कहां से आ रही है, लेफ्ट से आ रही है, राइट से आ रही है। क्योंकि जब आप ईयरफोन्स यूज कर रहे होते हो तो आपको साउंड जो है वो डिस्टॉर्टेड सुनाई देती है। तो इस वीडियो में आपको वो सेटिंग बताने वाला हूं जिसको चेंज करके आप इसको ठीक कर सकते हो। दोस्तों Realme 1 का मैंने अभी भी वीडियो डाला था और वहां पर मुझे कमेंट्स में मालूम पड़ा कि ये प्रॉब्लम आ रही है। दोस्तों ये प्रॉब्लम सिर्फ Realme 1 में नहीं आ रही है, बल्कि एक Samsung का फोन मैंने ट्राई किया है और एक Xiaomi का, और वहां पर भी यही प्रॉब्लम आ रही है। तो ये जेनेरिक प्रॉब्लम है और इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कैसे आप इस चीज को फिक्स कर सकते हो। और इसके बाद फिर बात करेंगे दूसरी प्रॉब्लम के बारे में। ए व्हाट इज अप गाइस, मेरा नाम है समीर। अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, नीचे लाल बटन दबा के, और साथ में बेल को भी दबा दीजिएगा ताकि आपको नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों इस इशू को मैं आपको दो फोन्स में सही करके दिखाने वाला हूं। सबसे पहले मेरे हाथ में है Realme 1, मैं इसमें करके दिखाता हूं, और उसके बाद मैं आपको AOSP बेस्ड रोम्स में करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों इस इशू को फिक्स करने के लिए आपको सबसे पहले जाना है आपके फोन की सेटिंग्स में। यहां पर आपको ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, और यहां आपको करना है स्क्रॉल, सबसे नीचे जाना है आपको, और यहां पर आप देख सकते हैं रियल साउंड टेक्नोलॉजी। आपको यहां पर ऊपर ये ऑप्शन मिलेगा। फिलहाल आप देख रहे हैं ये हाईलाइट नहीं हो रखा। अब एक काम करते हैं, मैं आपको जरा इसमें ईयरफोन लगा के दिखा देता हूं। तो ये देखिए ईयरफोन लगने के बाद रियल सेंस अराउंड ये ऑप्शन है यहाँ पर, ये आप यूज कर सकते हो। तो ये बाय डिफॉल्ट जो है ये ऑन मिलता है आपको। जब आप गेम खेल रहे हैं तो आप इसको ऑफ कर दें और उसके बाद आप गेम को खेलें, उसके बाद आपका गेम नॉर्मली रन करेगा। बेसिकली अब आपने सभी जो रिवर्ब इफेक्ट आ रहे थे या फिर जो दूसरे इफेक्ट्स लगे हुए थे वो सारे डिसेबल हो गए हैं, और आपको साउंड जो वो फ्लैट सुनाई देगी। बिल्कुल सही से आप जज कर सकोगे कहां से आवाज आ रही है। दोस्तों अगर आपके फोन की ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है तो नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और अब बात करते हैं दूसरे फोन्स की। ये फोन सैमसंग का है AOSP बेस्ड लेटेस्ट एंड्रॉइड 9 यानी एंड्रॉइड पाई, और यहां पर आपको यूजुअली एक ऐप मिलती है ऑडियो एक्स। आपको इसको ओपन करना है, और इसको ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देखिए ये यहाँ पर भी वही चीज़ हो रही है। एक काम करता हूँ, मैं पहले यहाँ पे ईयरफोन लगा देता हूँ, उसके बाद क्योंकि फिलहाल ये स्पीकर्स के साउंड इफेक्ट्स को ऑफ कर देगा। ऐसे ही यहाँ पर मैं ईयरफोन लगाता हूँ तो ईयरफोन के इफेक्ट्स आ जाएंगे, तो उसको वहाँ से ऑफ कर देना है। उसके बाद आप गेम को ट्राई करें और गेम आपका विदाउट एनी साउंड इश्यूज रन कर जाएगा। तो दोस्तों ये था छोटा सा सोल्यूशन। अगर आपको भी ये प्रॉब्लम फेस हुई है तो नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा, और क्या आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है जस्ट डू लेट मी नो इन द कमेंट्स डाउन बिलो। और अब बात करते हैं दूसरी प्रॉब्लम की। ये प्रॉब्लम Realme 1 स्पेसिफिक है और दूसरे फोन्स में मुझे नहीं पता हो रही है कि नहीं, लेकिन यहाँ पर हो क्या रहा है कि जब हम गेम को स्टार्ट करते हैं तो यहाँ लोडिंग स्क्रीन पर गेम जो है वो हैंग हो जाता है और वो आगे बढ़ता ही नहीं है, बस वहीं पे अटका रहता है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम Realme की एंड्रॉइड पाई अपडेट के बारे में नहीं है, रादर ये प्रॉब्लम पहले भी थी, आप लोगों ने शायद नोटिस ही ना की हो। लेकिन ये प्रॉब्लम PUBG से रिलेटेड है, ना कि फोन से। ये इवेंचुअली फिक्स हो जाएगी। इसके अलावा कोई दूसरी प्रॉब्लम है तो उसके बारे में मैं कह नहीं सकता, लेकिन ये वाली स्पेसिफिक प्रॉब्लम PUBG की पिछली अपडेट की है, क्योंकि कलर OS का जो पुराना वर्जन था एंड्रॉइड ओरियो का, वहां पर भी ये प्रॉब्लम थी। और इसको सोल्व करने के लिए बेसिकली आपको गेम को रीस्टार्ट कर देना है। आपको रिसेंट में से इसको हटा के क्लोज करके दोबारा रीस्टार्ट कर देना है, उसके बाद ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। ये टेम्परेरी सॉल्यूशन है, बट इसका रियल सॉल्यूशन PUBG को ही करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये था बड़ा बेसिक सा सॉल्यूशन। मुझे उम्मीद आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो गई होगी। अगर आपका कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब लेटेस्ट टेक वीडियोस के लिए, और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, योर मॉम एंड योर गर्लफ्रेंड। गुड नाइट।